नमस्कार दोस्तों, आज हम बताने जा रहे हैं एजिकम 500 mg टैबलेट के बारे में। ये एजिकम 500 mg टैबलेट क्या है, कब और क्यों लिया जाता है, इसका डोज क्या है, इसका साइड इफेक्ट क्या है, सारा चीज़ बताएंगे। तब तक मेरे चैनल पर बने रहें। तो दोस्तों, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों, हम लोग बताने जा रहे थे एजिकम 500 mg टैबलेट के बारे में। यह एक एंटीबायोटिक दवा है और बैक्टीरियल इन्फेक्शन में दिया जाता है। इसका उपयोग सर्दी, खांसी, गले के इन्फेक्शन में दिया जाता है। लेरिंजाइटिस, फेरिंजाइटिस, ये सब में दिया जाता है। अब बात करते हैं दोस्तों इसका डोज के बारे में। इसका डोज है दोस्तों 1 टैबलेट ओडी, यानी दिन में एक बार लिया जाता है। अब बात करते हैं इसका साइड इफेक्ट के बारे में। एलर्जी रह सकता है, नोसिया रह सकता है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।